किसानों की समस्या तथा उसके निदान को लेकर जन आवाज आपकी आवाज 2019 की घोषणा राज्यसभा सदस्य संजय सिंह ने कांग्रेस कार्यालय शहीद भवन में किया। राष्ट्रीय कांग्रेस तथा राज्यसभा सदस्य संजय सिंह का स्वागत कांग्रेस जिला अध्यक्ष त्रिवेणी सिंह ने किया। संजय सिंह ने शहीद भवन स्थित इंदिरा गांधी की प्रतिमा पर पुष्पांजलि भी अर्पित किए। वो अपना है कि अपनी समस्या को रखने का काम करें। संजय सिंह जी और इस सभा में उपस्थित जिले से आए हुए या तो वहाँ बाढ़ से जो लोग अभी विस्थापित हो चुके हैं उनके बारे में आज तक कहीं उनको बसाया नहीं गया है। और बाढ़ से हर साल बाढ़ जाने के बाद सुखाड़, अगर गंगा के पंप न किसी तरह का कोई सुविधा नहीं ले सकते हैं। इसके चलते वहाँ किसानों ने बहुत बड़ा आंदोलन के रूप ले लिया है और इस पर भी मैं आप विशेष कहूंगा कि घोषणा पत्र में इसका